ये जो हम मुर्गियां खा रहे हैं, ये जो कहा जाता है इंजेक्टेबल है और ये इंजेक्टेड मुर्गियां, क्या इससे भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं बच्चियों को, हम सबको? मेरे ख्याल से दो चीज़ें अगर हम घर से निकाल दें तो हम 80% बीमारियों से बच सकते हैं, एक मुर्गी और एक माइक्रोवेव। इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ। माइक्रोवेव, मैं तो इतनी सख्त खिलाफ हूँ ना माइक्रोवेव ये के। दो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में ऐसी आ गई हैं या हमने ख़ुद इंजेक्ट की हुई हैं, जिसकी वजह से हम बहुत सारी बीमारियों को ख़ुद दावत दे रहे हैं कि अच्छा, मसला पता है क्या है रानिया पा, जो ये देसी मुर्गी है ना, इसका शोरबा तो अच्छा लगता है, लेकिन देसी मुर्गी की कढ़ाई नहीं बन सकती। गलती नहीं है ना, वो हाँ प्योर जी, होती वो है, मजे की नहीं आती, वो ताकत खानी से, पड़ती मेहनत है। से, टाइम टेकिंग